अगर आपको चाहिए एक अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड जो टाइपिंग के लिए बेस्ट हो, क्योंकि उसमें लगी हुई है जर्मन मेड चेरी MX ब्लू स्विचेस एट अ वेरी वेरी लो कॉस्ट और जो बड़े ब्रांड्स की क्वालिटी से भी टक्कर लेता हो, तो ये रिव्यू आपके लिए है। मैं ये भी समझाने की आपको कोशिश करूंगा कि मैं क्यों कह रहा हूँ कि ये बहुत अच्छा कीबोर्ड है टाइपिंग के लिए और ओवरऑल यूज के लिए भी, और इसके की स्विचेस से रिलेटेड एक कंफ्यूजन है जो कि मैं टुवर्ड्स दी एंड आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि क्या कंफ्यूजन है और उसे कैसे दूर करें। आखिर ऐसा क्या खास है इस प्रोडक्ट में? ये उन कुछ गिने चुने कीबोर्ड्स में से है जो कि बहुत ही कम कॉस्ट पे कई फीचर्स लेके आता है। जैसे इसमें है वन ऑफ द बेस्ट की स्विचेस फॉर टाइपिंग जो कि होती हैं ओरिजिनल जर्मन मेड चेरी MX ब्लू स्विचेस। और अगर आपने आज तक मैकेनिकल कीबोर्ड का एक्सपीरियंस ही नहीं किया है तो बहुत ही कम कॉस्ट पे आपको बहुत ही अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड मिल रहा है जिसमें आप ये एक्सपीरियंस ले सकते हैं। और अगर आपको चाहिए कि एक लंबा सालों साल तक चलने वाला आपको कीबोर्ड मिले एक डिसेंट और स्टडी बिल्ड क्वालिटी के साथ, तो इसमें वो बात है। TVS इलेक्ट्रॉनिक्स 1986 में बनी थी और अब ये IT पेरिफेरल्स के साथ कई और चीजें भी बनाती है। बॉक्स में आपको मिलता है TVS गोल्ड भारत मैकेनिकल कीबोर्ड और वारंटी कार्ड, नथिंग एल्स। चलिए इससे जुड़ी हुई कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हुआ चलूं। ये एक फुल कीबोर्ड है विदाउट एनी कॉन्फ्लिक्ट। इसमें आपको मिलती है लॉन्ग लाइफ मैकेनिकल स्विचेस, और अगर आप उनमें से हैं जो टच टाइपिंग करते हैं यानी कि बिना देखे कीबोर्ड पे आप टाइप करना पसंद करते हैं, तो इस कीबोर्ड में वो फीचर्स हैं। इसके की कैप्स पे कैरेक्टर्स को लेजर एच्ड करके प्रिंट किया गया है जिससे कि वो सालों साल तक बिना धुंधले हुए बिना मिटे हुए रहें। TVS गोल्ड तेज और प्यार से टाइपिंग अगर आपको करनी है उसके लिए है, और ये आराम से आपको इंडिया में कई बैंक्स में और गवर्नमेंट ऑफिसेज में दिख जाएगा। इट्स अ कॉमन प्रोडक्ट और मार्केट में ये वन ऑफ द चीपेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड है। कई एडवर्टाइजमेंट आपने देखे होंगे Amazon वगैरह पे भी जो कहते हैं कि मैकेनिकल फील है, लेकिन वो एक्चुअली में कीज जो है मैकेनिकल नहीं होती हैं। और अगर आप लॉन्ग लास्टिंग की बात करो तो 50 मिलियन स्ट्रोक्स पर स्विचेस मैं आपको बता ही चुका हूं, जो कि 50 मिलियन तो अमेरिकन नंबर हो गया। 5 करोड़ बार दबा सकते हो आप एक स्विच को। जो इसका प्लास्टिक शेल है जिसमें कीबोर्ड रखा हुआ है, जो इसकी मेन बॉडी है, वो इतनी मोटी है कि लगता है कि हाँ वो अब्यूज ले सकती है सालों साल तक का, और वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। हर कीबोर्ड की तरह इसमें हाइट एक्सटेंडर्स हैं। अगर आप लैपटॉप यूज करते हैं और टाइपिंग बहुत ज्यादा करते हैं तो आप इस तरह के कीबोर्ड्स अपने लैपटॉप से जोड़ के टाइप कर सकते हैं। बड़े ब्रांड्स के मैकेनिकल कीबोर्ड्स आप खरीद सकते हो, जैसे कॉर्सेर वगैरह जैसे बड़ी कंपनियां हैं उनके खरीद सकते हो, वो अवेलेबल है, लेकिन फिर वो बहुत महंगी कॉस्ट पे आते हैं। और जैसा कि मैं आपको बता ही चुका हूँ ये इंडिया में बहुत पॉपुलर है। आप कई जगह इसके बारे में पूछ सकते हो, आप इसे कई जगह देख सकते हो। और जब मुझे पहली बार इसके बारे में पता चला था कि चेरी MX ब्लू स्विचेस इतनी लो प्राइस पे, तो सही बता रहा हूँ मुझे तो भरोसा ही नहीं हुआ था। और ये बहुत ही बेसिक कीबोर्ड है, कोई हाई फाई चीजें नहीं है इसमें। ये बेसिकली यूजेबिलिटी के लिए बनाया गया है, कम से कम कीमत रखते हुए। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि बेस्ट टाइपिंग एक्सपीरियंस के लिए तो आपको मैकेनिकल कीबोर्ड खरीदना ही पड़ेगा। सिंपल कीबोर्ड जो है वो एक्सपीरियंस कभी आपको दे नहीं पाएंगे। और इस कीबोर्ड का जब आप लेआउट देखोगे तो आप देखोगे काफी स्पेस है इसके में। और जो बड़े कीबोर्ड्स होते हैं ना वो हैवी यूजर्स के लिए ही होते हैं, और कई हैवी और प्रोफेशनल यूजर्स ने कहा है कि हम 5 सालों से यूज कर रहे हैं और उनका दूसरा कीबोर्ड भी यही होता है। और ये अच्छा खासा पॉपुलर है इंडिया में, उसकी अच्छी खासी रेपुटेशन है। और आप खुद ही अंदाजा लगा लो बैंक्स और ऑफिसेज में जहां लोग सुबह से शाम तक टाइप ही करते हैं काम के लिए, अगर वो लोग कह रहे हैं कि हाँ अच्छा कीबोर्ड है तो सही में अच्छा कीबोर्ड है। लेआउट तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि फुल साइज 104 की लेआउट है। अगर आपको नंपैड चाहिए वो आपको मिलेगा, और ये पूरा का पूरा जैसा कि मैं आपको बता ही चुका हूँ पूरा का पूरा प्लास्टिक का बना हुआ है। चलिए स्विच टाइप्स के बारे में बात कर लें। जैसा कि मैं बता चुका हूँ इसमें लगी हुई है चेरी MX ब्लू स्विचेस, और कई लोगों का दावा ये है कि इन चेरी MX ब्लू स्विचेस पे टाइप करके उनकी स्पीड बढ़ी है। और ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, जैसे कि आप समझ सकते हो अगर आप महंगे मैकेनिकल कीबोर्ड्स खरीदोगे जिसमें बेटर स्विचेस आएंगे जैसे कि चेरी MX ब्राउन, रेड एंड ब्लैक, तो उसमें आपको थोड़ा सा और अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है, उसमें अपनी अपनी क्वालिटीज आती हैं। चेरी MX ब्लू जो है वो चीपेस्ट चेरी स्विचेस हैं, इसलिए ये कीबोर्ड भी चेरी MX को यूज करते हुए भी सबसे सस्ते कीबोर्ड्स में से है। टू बी एग्जैक्ट सबसे सस्ते मैकेनिकल कीबोर्ड्स में से है। और जैसा कि मैं आपसे कह ही रहा हूँ, कई लोग आप जानते ही हो कि चेरी MX ब्राउन, ग्रीन, रेड्स बेहतर होते हैं ब्लू स्विचेस से, और सही बताऊं बेहतर नहीं होते हैं, थोड़े डिफरेंट होते हैं। लेकिन की स्विचेस का जो मेन डिफरेंस होता है दे आर नॉट बेटर देन ईच अदर। इसमें डिफरेंस सिर्फ आपका आता है एक्चुएटिंग फोर्स पे, पॉइंट ऑफ एक्टिवेशन पे, साउंड पे। ये बेसिक डिफरेंसेस होते हैं इन की स्विचेस में। सो चेरी MX ब्राउन, ग्रीन, रेड्स आर नॉट
एग्जैक्टली बेटर देन ब्लूज, ये बस डिफरेंट होते हैं। अगर आपको वो डिफरेंस पसंद है तो आप उस तरफ जा सकते हो। मुझे चेरी एमएक्स ब्लूज अच्छे लगते हैं, और जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ मुझे अच्छे लगते हैं। डिफरेंट पीपल हैव डिफरेंट प्रेफरेंसेस कि उन्हें कौन से स्विचेस चाहिए। वैसे मैं ये बताता हुआ चलूं, ब्लूज और ब्राउन्स आर मोस्ट पॉपुलर। कई लोग हैं जो कि प्रेफर करते हैं ब्लूज को ब्राउन्स के मुकाबले भी, क्योंकि वो क्लिकी साउंड चाहते हैं। और जैसा कि मैं आपको पिछले वीडियो में भी बता चुका हूं, जो हमने मोटर स्पीड CK104 का रिव्यू किया था, वो क्लिकी साउंड कईयों को चाहिए होती है, जैसे मुझे वो चाहिए। और जैसा कि अब आप कुछ समझ रहे होगे कि अगर आप कोई महंगा कीबोर्ड खरीदते हो जिसमें कि चेरी एमएक्स ब्लू स्विचेस ही लगी हुई हैं, तो आपका एक्सपीरियंस सेम ही होगा। जैसा इस कीबोर्ड पे आप एक्सपीरियंस कर रहे हो, वैसे ही हो सकता है किसी महंगे मैकेनिकल कीबोर्ड पे भी आप करीब सेम सा ही एक्सपीरियंस होगा। नॉट एग्जैक्टली बट ऑलमोस्ट सेम। और यहाँ पे मैं ये भी आपको बताता हुआ चलूं कि लाइफ ऑफ चेरी एमएक्स ब्लू स्विच कीबोर्ड जो है बहुत लंबी होगी किसी भी मेम्ब्रेन बेस्ड कीबोर्ड से, तो पैसे आपके वसूल हैं। मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स के साथ प्रॉब्लम ये होती है कि वो शुरू में तो अच्छे लगते हैं, लेकिन धीमे धीमे उनका जो एक्सपीरियंस था, शुरुआत का एक्सपीरियंस, वो जाता है, और वो ट्रांजिशन इतना स्लो होता है कि वो लोगों को पता नहीं चलता कि अब उनका कीबोर्ड जैसा नया आया था वैसा काम नहीं कर रहा। ऑल्दो ये समझाने के लिए आपको मुझे अलग से वीडियो करना पड़ेगा, लेकिन फिलहाल मैं सिर्फ इतनी बात कह के आगे बढ़ रहा हूँ। और मैं आपसे ये चाहता हूँ कि आप प्रेफर करें मैकेनिकल कीबोर्ड्स। और सीधी सी बात है यार, 5-5, 10-10 साल चलने वाली चीज है, क्यों नहीं उसमें आप पैसे लगाओगे। वायर इसकी अच्छी खासी मोटी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। USB पोर्ट भी ठीक ठाक ही लग रहा है, और कुछ ज्यादा कहने को है नहीं इस सेक्शन में। चलिए मैं आपको बताता हूँ मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा जब मैं इस कीबोर्ड को यूज कर रहा था। पैकेजिंग वाज रियली ओके। इतना सस्ता कीबोर्ड होके भी पैकेजिंग ठीक ठाक ही थी, वरना मैंने इससे भी महंगे कीबोर्ड खोले हैं, उनकी पैकेजिंग बहुत ही बुरी थी, एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था। और जो मैं कह रहा हूँ ना ठीक ठाक पैकेजिंग है, भैया यही बहुत है। इतने बजट पे मुझे ज्यादा कुछ उम्मीद नहीं है इससे, लेकिन उम्मीद जिस चीज से है उसके बारे में बात कर लेते हैं, जो कि है टाइपिंग, जो कि पूरी कहानी है इस कीबोर्ड की। और वो कहानी बहुत ही अच्छी है क्योंकि ये कीबोर्ड बहुत ही फैंटास्टिक है। जब आप इसे यूज करोगे ना चेरी एमएक्स ब्लू स्विचेस को, तो आपको खुद पता चल जाएगा कि क्यों लोग प्रेफर करते हैं, क्यों बिछ जाते हैं, जमीन पे लोटे मारने लगते हैं चेरी एमएक्स ब्लू स्विचेस को यूज करके। और जैसा कि मैं आपसे पहले भी कह चुका हूं कि मेरे को तो वो क्लिकी साउंड बहुत अच्छी लगती है जो चेरी एमएक्स ब्लू से निकलती है, और ये स्पेशलिटी है चेरी एमएक्स ब्लूज की। लेकिन कई लोगों के लिए ये दिक्कत भी हो सकती है, क्योंकि फिर अब उनके कमरे के बगल में अगर कोई सो रहा है तो उसको प्रॉब्लम होगी। तो ये चीजें आपको कंसिडर कर लेनी चाहिए। लेकिन एक चीज है जो सही में मुझे बहुत बुरी लगी, बहुत बुरी। हर अच्छी चीज में कोई ना कोई बुराई तो होती ही है, खासकर बजट में तो आप हर चीज अच्छी ले ही नहीं सकते। इसकी बैक स्पेस की जो है ना वो बहुत ही छोटी बनाई गई है, मतलब नॉर्मल कीज के बराबर बैक स्पेस की रख दी है। आई मीन मतलब आप ये समझने की कोशिश करो, लैपटॉप्स तक में जो है बड़ी बैक स्पेस कीज आ रही हैं, और इतने बड़े कीबोर्ड पे जिसपे इतनी जगह है आपने एक छोटी सी बैक स्पेस की दी है। अब क्या कर सकते हैं भाई, बेस्ट ऑफ द बेस्ट प्रोडक्ट्स में से भी कुछ ना कुछ तो दिक्कतें होती ही हैं, लेकिन वो कमी पूरी कर देती है एंटर की। वो मुझे थोड़ी बड़ी चाहिए होती है एल शेप्ड में, वो इस कीबोर्ड में आपको मिलेगी, बड़ी एंटर की। और ये गेमिंग की बात कर लेते हैं, ये हर मैकेनिकल कीबोर्ड की तरह एक अच्छा कीबोर्ड है गेमिंग के लिए, बस इसमें ब्लिंग RGB नहीं है। और आपने पिछले रिव्यू में कई लोगों ने कहा था कि वी डोंट केयर अबाउट RGB, हमें एक अच्छा फंक्शनल कीबोर्ड बताओ जो सबसे कम कीमत में अच्छा खासा काम करता हो। तो मैं आपको अभी बता रहा हूँ कि दिस इज द वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड, वन ऑफ द फैंटास्टिक कीबोर्ड्स फॉर टाइपिंग। चलिए इसके फायदे नुकसानों के बारे में बात कर लें। प्रोज इसमें है कि ये फुल साइज कीबोर्ड है, आपको इसमें चेरी एमएक्स ब्लू स्विचेस मिलती हैं एट अ वेरी लो कॉस्ट, लेजर एज कैरेक्टर्स मिलते हैं, और इसमें एंटर की जो है वो एल शेप्ड है और बड़ी है। बुराइयां इसमें ये है कि इसमें कोई मल्टीमीडिया शॉर्टकट नहीं है, ये बहुत ही बेसिक कीबोर्ड है। आफ्टर मार्केट की कैप्स आपको बहुत महंगी पड़ेंगी, ज्यादा लोग करते नहीं है, बस मैं आपको बताए दे रहा हूँ कि आफ्टर मार्केट अगर आप की कैप्स लगाना चाहोगे तो वो महंगी मिलेंगी, क्योंकि इसमें चेरी एमएक्स स्विचेस लगी हुई हैं। कोई अगर चाइनीज क्लोन लगा होता स्विचेस का तो वो आपको सस्ती कीज मिल जाती। इसमें स्मॉल बैक स्पेस की है, जो कि सीरियसली एक प्रॉब्लम है। जैसा कि मैं कह चुका हूँ, लैपटॉप तक में बड़ी बैक स्पेस की आ रही है, उसमें वो नहीं है। तो फिर आखिर ये कीबोर्ड है किन लोगों के लिए? जिन्हें चाहिए बेस्ट टाइपिंग एक्सपीरियंस एट अ वेरी वेरी लो कॉस्ट, जिन्हें चाहिए चेरी एमएक्स ब्लू स्विचेस एट अ वेरी वेरी लो कॉस्ट विदाउट एनी नेगोशिएशन, और जिन्हें मैकेनिकल कीबोर्ड का एक्सपीरियंस लेना है एट अ वेरी वेरी लो कॉस्ट, जो वीडियो एडिटर्स हैं, फोटोशॉप यूजर्स हैं वगैरह वगैरह। और सीधी सी बात है, जो भी अगर कोई भी काम आप टाइपिंग रिलेटेड करते हो, आप ब्लॉगर हो या
कुछ भी हो टाइपिंग रिलेटेड, कोई भी काम करते हो तो आपके लिए है। और मैं सीरियसली एक बात हमेशा बार बार बोलता हूँ, ये उनके लिए भी है जो कि मैकेनिकल कीबोर्ड्स की दुनिया में एंटर होना चाहते हैं। वो महंगे कीबोर्ड्स तो खरीद नहीं सकेंगे, तो जो बहुत ही बेसिक लेवल का अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड है उसे आप यूज करो और एंटर हो जाओ आप मैकेनिकल कीबोर्ड्स की दुनिया में, और खुद ही समझो कि क्यों लोग पागल हो रहे हैं मैकेनिकल कीबोर्ड्स के पीछे। और दूसरा, जब आप दुनिया में एंटर हो जाओगे मैकेनिकल कीबोर्ड्स की, तो आप खुद ही फैसला कर पाओगे आगे भविष्य में कि 10,000 का मैकेनिकल कीबोर्ड अगर आप खरीदोगे तो उसके क्या फायदे होंगे। तो आखिर ये कीबोर्ड आपको कहां से खरीदना चाहिए? मैं तो सजेस्ट करूंगा कि आपको Amazon से ही खरीदना चाहिए। क्यों? क्योंकि मैंने आपको शुरुआत में कहा था कि इससे रिलेटेड एक कंफ्यूजन है। वो कंफ्यूजन ये है कि TVSE ने कुछ टाइम तक कुछ ऐसे कीबोर्ड्स निकाले थे, TVSE गोल्ड भारत ऐसे निकाले थे जिसमें कैली स्विचेस थी, जो कि आप जानते हो कि जर्मन मेड चेरी MX ब्लू स्विचेस की क्लोन है, चाइनीज क्लोन है। अब मुद्दे की बात यह है कि अगर आपको गलती से वो कीबोर्ड आ जाता है आपके पास जिसमें कैली स्विचेस लगी हुई हैं, तो हो सकता है आपको डिफरेंस भी पता ना चले। वो भी ठीक ठाक कीज हैं, डिफरेंस थोड़ा सा है लेकिन वो ठीक ठाक कीज हैं। हो सकता है कोई नया यूजर है तो उसे पता भी ना चले। लेकिन बात जब मैं इतनी देर से इस पूरे रिव्यू में यही कर रहा हूँ कि मेन USP यूनिक सेलिंग पॉइंट इस कीबोर्ड का यही है कि इसमें चेरी MX ब्लू स्विचेस हैं। मैं इतनी देर से रिव्यू में यही कहे जा रहा हूँ, और वही चीज आपको मिले ना, जो कि एक लौता रीजन है जो कि सबसे ज्यादा मैं लौट रहा हूँ कि हाँ इतने सस्ते में चेरी MX ब्लू स्विचेस मिल गए आपको, और वही आपको मिले ना, तो दुख की बात है। वरना तो फिर अगर ये नहीं, इसमें चेरी MX ब्लू नहीं है, तो फिर तो और भी कई ऑप्शन है, हम कहीं और देख रहे होते। तो ये बात हमें कंफर्म करनी है कि हमारे कीबोर्ड पे आपको जो कीबोर्ड पहुंचा है उसमें चेरी MX ब्लू स्विचेस हैं या नहीं है। तो वो आप सिंपली चेक कर सकते हो। आप कोई भी एक की कैप निकाल लो और की स्विच पर पढ़ लो चेरी MX लिखा हो, बहुत ही छोटा छोटा लिखा होगा लेकिन लिखा होगा। अगर नहीं लिखा हुआ है तो वापस कर दो। Amazon तो आपसे वैसे भी सवाल कभी नहीं पूछता, और वो तो बहुत ही स्ट्रिक्ट है। अगर उसे ये पता चल जाए कि कोई फॉल्स एडवर्टाइजिंग कर रहा है और कीबोर्ड कुछ और कह के बेच रहा है, और फॉल्स एडवर्टाइजिंग अगर मैं इसलिए कह रहा हूँ आपको क्योंकि कंपनी जो है अपनी साइट पे कहती है कि हमारे में चेरी MX स्विचेस लगे हुए हैं हमारे कीबोर्ड में, और आपको वो मिला नहीं है, तो आप मतलब ये इतनी भी अंग्रेजी पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो मैंने आपको बताने के लिए बता दिया। Amazon पे तो आप जानते हो कोई नहीं पूछता, आपको रिटर्न करना है तो आप रिटर्न कर दो बस। या आप जहां से भी खरीद रहे हो या तो पहले चेक कर लेना। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि बहुत ही थोड़े से बहुत ही छोटी क्वांटिटी है उन कीबोर्ड्स की जो कैली स्विचेस के साथ आ रहे हैं। मुझे लगा कि आपको बता देना चाहिए। बस सही बात बताऊं, अगर आपके पास कैली स्विचेस भी आ जाते हैं ना, शायद आपको अंतर पता नहीं चलता क्योंकि वो भी अच्छे खासे मैकेनिकल स्विचेस हैं। लेकिन मैं चाहता हूं आपके पास ओरिजिनल ब्रांडेड चेरी MX ही पहुंचे। अच्छा, ऑल्टरनेटिव्स क्या है IG? जैसे कि बहुत बेसिक है, वो सब ठीक है, टाइपिंग वाइपिंग के लिए है। थोड़ा सा अगर कुछ ब्लिंग ब्लिंग चाहिए हो तो ऑल्टरनेटिव्स क्या है? ऑल्टरनेटिव्स आप जानते हैं, ये मोटो स्पीड CK104 जो कि RGB लाइट्स के साथ आता है, जिसका हमने रिव्यू पहले किया था, और उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसका रिव्यू का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए अब ये बात कर लेते हैं कि ओवरऑल फिर ये अच्छा है या बुरा है, क्या है IG? अगर आपका कोई बहुत ही खास काम नहीं है टाइपिंग से रिलेटेड और आपको सिंपली PC कंट्रोलिंग के लिए चाहिए, जैसे कि आप कभी कभी मूवी वॉच कर लेते हो या क्रोम व्रोम चला लेते हो, कोई बहुत ज्यादा खास टाइपिंग वाला काम नहीं है, तो आप कई सस्ते कीबोर्ड्स की तरफ देख सकते हो। चाहो तो फिर मेम्ब्रेन की तरफ भी देख सकते हो। मेम्ब्रेन भी ऐसे कोई कीबोर्ड, कोई पापी कीबोर्ड नहीं है। अगर कोई ज्यादा टाइपिंग वाला काम ही नहीं है तो मेम्ब्रेन कीबोर्ड की तरफ देख लो आप। मगर हिंदुस्तान में कईयों के लिए ये पहला मैकेनिकल कीबोर्ड होता है उनका, और आप इस बात को जरा मद्देनजर रखिएगा कि कई लोगों के लिए ये 10 साल तक चला है ये कीबोर्ड, 10 साल तक। तो मतलब आप समझ लो, अगर आप थोड़े एक्स्ट्रा पैसे डाल के एक अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड ले रहे हो तो फाइनेंशियली वो आपके लिए बेनिफिशियल है, क्योंकि वो सालों साल चलेगा। और जैसा कि मैं आपको थोड़ा सा मेरी बातों से लग रहा होगा कि मैं मेम्ब्रेन कीबोर्ड से हेट करता हूं या मैकेनिकल कीबोर्ड से प्यार करता हूं, ऐसा नहीं है। मैं मेम्ब्रेन कीबोर्ड भी खूब यूज करता हूं, लेकिन एक बात सच है, जो क्लिक की आवाज है, जो मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ चेरी MX ब्लू स्विचेस की, वो एक थोड़ी सी मिठास होती है उसमें। मतलब मैं फीलिंग बता नहीं पा रहा हूँ अपनी ढंग से, लेकिन वो एक मिठास होती है उस आवाज की। मतलब आपको टाइपिंग करके ना अच्छा लगता है, और वो सही में अब आवाज आपको अगर खुद समझनी है, उसे लाइव आप खुद एक्सपीरियंस करो कि आपको कैसा लगता है इन कंपैरिजन टू मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स। और बहुत ही मुश्किल है ये सब देते हुए, ये सारे फीचर्स देते हुए फंक्शनलिटीज और क्वालिटी मेंटेन करना, और ये सारी चीजें आपको इस कीबोर्ड में मिलती हैं।
नहीं है। और जैसा कि आप समझ ही रहे हो, बजट कीबोर्ड है, बजट मैकेनिकल कीबोर्ड है, इट्स इज वन ऑफ द बेस्ट फॉर टाइपिंग। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि बेस्ट ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड है ये, लेकिन एक बात सही है, वही बात जो मैं बार बार कहता हूँ कि मेम्ब्रेन कीबोर्ड से तो लाख गुना बेटर। और आपको भी मैं सलाह यही दूंगा कि आप वो 200-500 रुपए के कीबोर्ड से ऊपर उठ जाओ, थोड़ा सा सोच लो। अगर आपका टाइपिंग का थोड़ा भी काम है, आपको लगता है, क्योंकि ये 5-5 साल चलने वाले कीबोर्ड्स होते हैं, तो थोड़ा सा अगर पैसे ज्यादा लगाने पड़ते हैं तो आप लगा दो, मेरी सलाह ये है। और बाकी तो आप फिर जानते ही हो, जलवे आप दिखाई सकते हो अपने दोस्तों में कि भाई मेरे पास मैकेनिकल कीबोर्ड है, तुम गरीबों के पास नहीं है। और जैसा कि मैं पहले भी आपको बहुत बार कहता हुआ आ रहा हूँ कि आप अगर टाइट बजट पे हो तो आप इस तरह के सस्ते बजट मैकेनिकल कीबोर्ड्स खरीदो, और अगर आपके पास ज्यादा पैसे हो तो और अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड खरीदो, वो आपको थोड़ा और अच्छा एक्सपीरियंस देगा, कोई और चेरी MX स्विचेस लेके आएगा। और कुछ नहीं तो कुछ नहीं, आप ये कीबोर्ड खरीदो और एंटर कर जाओ मैकेनिकल कीबोर्ड्स की दुनिया में, और खुद ही समझो कि क्या फस है मैकेनिकल कीबोर्ड्स का। मेरे कहने पे आप लोगों ने ये कीबोर्ड खरीदा है, मैं कम से कम कुछ नहीं तो कुछ नहीं 1 साल से ये रिकमेंड करता हुआ आ रहा हूँ आप में से कई लोगों को। तो मैं आपसे चाहूंगा कि प्लीज थोड़ा सा टाइम लगा के आप अपना एक्सपीरियंस भी शेयर कीजिए कमेंट्स में कि आपको कैसा एक्सपीरियंस हुआ ये कीबोर्ड यूज करके, जिससे कि बाकी लोग भी पढ़ें और उन्हें भी क्लियर हो जाए कि वो लें या ना लें ये कीबोर्ड। या मैं फालतू में ही जमीन पे लौट रहा हूँ कि चेरी MX ब्लू है और बहुत अच्छा है टाइपिंग के लिए। और अगर आप लोग डिसाइड कर रहे हैं बाकी लोग कि ये कीबोर्ड आपको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, तो आप थोड़ा सा, मैंने तो जो बताना था वो बता ही दिया, आप कमेंट्स में जाके और पढ़ लो लोगों का क्या कहना है। अगर उन्हें अच्छा लगा होगा तो आपको भी अच्छा लगेगा। बाकी तो आप जानते ही हो, प्लीज सब्सक्राइब कर लो अगर ये रिव्यू अच्छा लगा हो आपको। बड़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, अगर लगा हो तो सब्सक्राइब कर लो प्लीज। और हो सके तो साथ में आप कमेंट्स में ये भी बता सकते हो कि अगला रिव्यू मैं किस कीबोर्ड का करूं। चलो गाइस, वीडियो समाप्त। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में आपसे, तब तक के लिए टाटा।